नमस्कार। आज हम सीखेंगे केतली का चित्र बनाना। केतली का चित्र बनाने के लिए सबसे पहले हम 11 सेंटीमीटर लंबा चौड़ा एक वर्ग बनाएंगे, अर्थात जिसकी चारों भुजाएं 11 सेंटीमीटर की होंगी। वर्ग बनाने के बाद हम यहाँ से नीचे से नाप करके 7 सेंटीमीटर पर एक मार्क बना लेंगे। इधर से 7 सेंटीमीटर पे और इधर से भी 7 सेंटीमीटर पे निशान बनाने के बाद ऊपर से 1 सेंटीमीटर पर हम मार्क लगा लेंगे। अब हम इस पे लाइन खींचेंगे। ये लाइन खींचने के बाद हम इसे यहाँ से ऐसे कर्व करके इसमें मिला देंगे। अब हम यहाँ से 3 सेंटीमीटर इधर से और 3 सेंटीमीटर इधर से मार्क करके हम इसको इसमें मिला देंगे। ऐसे इसको ऐसे मिलाएंगे। मिलाने के बाद
नमस्कार, आप देख रहे हैं शैक्षिक चैनल आर्ट एंड TLM गुरु। यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आप पहली बार देख रहे हों तो सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। धन्यवाद।